أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد آج ماہ مبارک رمضان کی 28ویں تاریخ ہو چکی ہے کل غالباً 29 تاریخ ہوگی اور تمام دنیا میں لوگ منتظر رویت ہوں گے البتہ رویت کی جو اپنی مشکلیں ہیں اس سے بھی آپ حضرات واقف ہیں لیکن آج ایک اعتبار سے جو سلسلہ گفتگو ہے اس کی آخری کڑی ہے کل ہم ضرور یہاں پر ہوں گے اور آپ حضرات اسی وقت اس پورے سلسلے گفتگو میں جو سوالات ہوئے ہیں جو اشکالات ہیں جو بھی باتیں مبہم رہ گئی ہیں یا اس کے علاوہ اگر آپ حضرات کوئی سوال کرنا چاہیں گے تو انشاءاللہ کل آپ حضرات کے سوالات سے ہم استفادہ کریں گے یہ بات بار بار عرض کر چکے ہیں کہ آپ کے سوالات سے بھی ہمارے علم میں اضافہ ہوتا ہے ہم لوگ ایک دوسرے سے گفتگو کر کے ہی کسی نتیجے پہ پہنچتے ہیں سوالات کرنا علمی تہذیب کی سب سے ضروری قدر ہے سوال علمی کرنا بہت اہم ہے اسلام نے سوال کرنے پر پابندی لگائی ہے کسی قسم کا سوال کرنا زیب نہیں دیتا انسان کو الا علمی سوال علمی سوالات کے علاوہ دینی فکری سوالات کے علاوہ کوئی اور سوال کرنا اسلام پسند نہیں کرتا بہرحال سورہ مبارکہ عنکبوت کی ابتدائی چند آیتیں آپ کے سامنے بدقت تمام تلاوت ہو سکیں اور ان کی روشنی میں چند نکات زیر بحث آئے اور جو بھی نقطہ زیر بحث آیا وہ تشنا رہ گیا اس تشنگی میں میرا قصور بھی ہے اور تقصیر بھی ہے میں اس کے لیے آپ سے بھی معذرت چاہتا ہوں اور حضرت مولا سبحانہ و تعالیٰ سے بھی لیکن چند نکات جو اشارتاً بھی سامنے آ سکے ان میں ایک چیز جو عنوان سورہ سے متعلق ہے کہ یہ دار دنیا دار اسباب ہے اور ساتھ میں دار امتحان ہے دار ابتلا ہے دار آزمائش ہے کسی کو بھی یہاں آزمائش سے مفر نہیں چاہے وہ ایک معمولی انسان ہو اور چاہے ایک ولی اللہ البتہ جن کے رتبے ہیں سوا ان کو سوا مشکل ہے
जैसे जैसे मर्तबा बढ़ता चला जाता है वैसे वैसे इंसान की मुश्किलें बढ़ती चली जाती हैं, वैसे वैसे उसकी आजमाइशें बढ़ती चली जाती हैं। लेकिन जैसे जैसे रुतबा बढ़ता है और जैसे जैसे आजमाइशें बढ़ती हैं, अगर इंसान के पास सरमाए यकीन हो और दौलत तवक्कुल हो तो इंसान कभी भी अपने को बेसहारा नहीं पाता है। हक़ सुबहानहु व तआला, अल्लाह सुबहानहु व तआला की मदद और नुसरत हमेशा शामिल हाल रहती है। अल्लाह सुबहानहु व तआला आजमाइश भी करता है, मदद भी करता है। आजमाइश भी करता है, मदद भी करता है। उसका हमसे रिश्ता एक बकद्र चश्म जदन भी मुनक़त्तअ नहीं होता। ये जो पलक झपकने का वक्फ़ा होता है, इतना वक्फ़ा भी हमारा उसका रिश्ता मुनक़त्तअ नहीं होता। अगर उसकी तरफ से ये रिश्ता मुनक़त्तअ हो जाए तो ये कायनात नाबूद हो जाए। मुमकिन नहीं है कि ये कायनात बाकी रहे, मुमकिन नहीं है कि ये कायनात बाकी रहे अगर उसकी तरफ से रिश्ता मुनक़त्तअ हो जाए। बक़द्र चश्म ज़दन, आँख पलक झपकने भर उसका फ़ैज़ मुसलसल है, जारी है, लुत्फ़ जारी है, करम जारी है, इआनत जारी है, नुसरत जारी है। ये इंसान है जो गफलतों में मुब्तला है। इस दारे दुनिया में रहते हुए गफलतों से भी छुटकारा नहीं है, और कभी कभी गफलत के पर्दे भी असबाब लुत्फ हो जाते हैं। लेकिन कल्ब इतना बेदार ज़रूर रहे कि हर शय में उसके लुत्फ की लज्जत पाता रहे। उसके इनामात व इकरामात की लज्जत पाता रहे। ये सब कुछ मुमकिन तब होगा जब वो एक चीज़ उसमें कमी ना आए जिसे कहते हैं दौलत यकीन। कल एक अज़ीज़ ने बतौर ख़ास मुझसे कहा कि मैं मौज़ू यकीन पर कुछ बातें अर्ज़ करूँ। मकाम यकीन, मरातिब यकीन भी, देखिए ये मकूला भी तश्कीकी है, लेकिन जो चीज़ फितरत में मौजूद है उस चीज़ का इनकार ना करे इंसान। फितरत बशरी एक खालिक के तसव्वुर से खाली नहीं है। फितरत बशरी क़ुरान मजीद में बहुत से मकामात पर इस्तिफ़हाम का उसलूब इख्तियार किया गया है, यानी सवाल का अंदाज। सवाल का अंदाज किस लिए इख्तियार किया गया है? इस्तिफ़हाम होता किस लिए? इस्तिफ़हाम होता इसलिए है, असल ये है, बुनियादी बात यह है, इस्तिफ़हाम होता है तलब फ़हम के लिए, तलब इल्म के लिए। सवाल करता है इंसान तलब इल्म के लिए, तलब फ़हम के लिए, चाहे वो तलब तसव्वुर हो या तलब तस्दीक। इस्तिफ़हाम का काम ये है, या तलब तसव्वुर या तलब तस्दीक। तलब तसव्वुर यह है कि मसलन आप किसी चीज़ से वाकिफ ही नहीं हैं, आशना नहीं है, आप सवाल करें मा हाज़ा, ये क्या है, ये क्या है का जवाब जो दिया जाएगा वो एक तसव्वुर है, जिस तसव्वुर से आप आशना नहीं हैं वो तसव्वुर आपको मिल जाएगा इस जवाब। तलब तस्दीक ये है कि बाकी जो सवालात हैं ये क्यों है और ये कैसे है,
ये जो सवाल बाद में क्या है के बाद जो सवालात बढ़ते हैं वो बेशतर सवालात तलब तस्दीक से मुतालिक होते हैं। हक सुबहानहु व तआला को न तलब तसव्वुर दरकार है न तलब तस्दीक। क्या है वही है जिसे उसने खल्क फरमाया, क्यों है, कैसे है, उसी वजह से है और उसी तरह से है जैसे उसने खल्क फरमाया। उसे न तलब तसव्वुर दरकार है न तलब तस्दीक। फिर वो इस्तेफहाम का उसलूब क्यों अख्तियार फरमाता है? तो यहाँ उलमाए मानी फरमाते हैं कि इस्तेफहाम का उसलूब कभी कभी तलब तसव्वुर या तलब तस्दीक के लिए नहीं होता, बल्कि इस्तेफहाम सिर्फ इसलिए होता है कि ख़ुद आपके जहन में जो तस्दीक या तसव्वुर मौजूद है उसे ख़ुद आपके सामने उभार के पेश कर दिया जाए। आपके नफ्स के अंदर जो हकीकत मौजूद है वो हकीकत आपके सामने आश्कारा हो जाए। इसीलिए कुरान मजीद की ये लतीफ़ इबारतें और ताबीरें आप पढ़ते चले जाएं, जहाँ इल्म इलाही से मुतालिक भी सवाल होता है। कहीं तो अल्लाह सुबहान व तआला ऐलान फरमाता है कि वो समीअ है, वो अलीम है, वो लतीफ़ है, वो ख़बीर है। कहीं वो कहता है क्या अल्लाह तुम्हारे दिलों के राज से वाकिफ़ नहीं? यानी अगर ख़ुद तुम अपने दिल से पूछो तो तुम्हारा दिल बताएगा कि कोई है जो इसके राजों से वाकिफ़ है, कोई है जो इस दिल के राज से आशना राजदार है कोई। ये सवाल जो आता है कुरान में वो इसलिए आता है, क्या खुदा तुम्हारे दिल के राजों से वाकिफ़ है? क्या खुदा ज़मीनों और आसमानों में जो कुछ है उससे वाकिफ़ नहीं है? तो हमारे दिल में, हमारे हमारी फितरत में, वो फितरत जिसे सूरह मुबारक रूम में कहा गया है कि फितरत अल्लाहिल्लती फतरन्नास अलैहा ला तब्दील लखल्किल्लाह, अल्लाह की फितरत, वही फितरत तौहीद जिसे अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछा गया, मौला से पूछा गया कि मल फितरा, फितरत क्या है? तो आपने फरमाया कि अल कलिमतुल इखलास ही अल फितरा, कलिमा इखलास ही फितरत है, यानी ये ला इलाहा इल्लल्लाह ये फितरत है, ये कलिमा तौहीद ये फितरत है, तौहीद ही फितरत है। इस तौहीद जो आपकी फितरत जिससे आशना है, इस तौहीद पर यकीन रखना ये मतलूब है आपसे। यानी हो सकता है बहैसियत मुकल्लफ, बहैसियत मोमिन ये सवालात आते हों जहन में कि क्या क्या बातें हैं जिन पर यकीन रखना लाजिम है। क्यों ये सवाल आता है एक मोमिन के जहन में? इसलिए कि बहुत से ये सवालात जो हैं नफ्स में शैतानी वसवसे भी होते हैं, ख़ुद नफसानी वसवसे भी होते हैं, मुख्तलिफ ख्यालात आते हैं। सूए ज़न हक सुबहानहु व तआला से मुतालिक इंसान के जहन में बुरे ख्यालात आते हैं, ऐसी बातें दिल दिमाग में आती हैं जैसे मालूम होता है उसका कोई एहसान हम पर ना हो, हमारा ही एहसान उस पर हो। जब एक मोमिन दुआ करता है और दुआ कबूल नहीं होती तो क्या क्या कहर करता है खुदा पर, इतने दिन हो गए दुआ करते हुए, दुआ नहीं कबूल होती। और कभी कभी तो अल्लाह की शिकायत हम जैसे फ़कीरों से करते हैं, आके मौलाना से आके कहेंगे कि मौलाना साहब ज़बान घिस गई दुआ करते करते, दुआ कबूल नहीं हुई, आपने कहा था एक साल हो गया दुआ पढ़ते हुए, दुआ कबूल नहीं हुई। ये मज़मून हदीस में आया है कि मोमिन को शर नहीं आती अल्लाह की शिकायत गैरुल्लाह से करता है, अल्लाह सुबहानहु व तआला की शिकायत कबूल नहीं हुई, ये क्या मानी? दुआ की कबूलियत में ताखीर होती है या कभी कभी दुआ इस दारे दुनिया में कबूल नहीं होती, शुक्र करना चाहिए कि कबूल नहीं हुई।
यकीनन वो दुआ जिसे आप अपने हक में बेहतर समझ रहे हैं वो आपके हक में बेहतर नहीं थी, अगर कबूल हो जाती तो आप पछताते। लुत्फ है उसका, करम है उसका, वो जानता है कि ये नादान है, इसे खुद नहीं मालूम कि इसका भला किस में है, इसका बुरा किस में है, ये हमसे जो चीज़ तलब कर रहा है वो इसके लिए मुनासिब नहीं है, इसलिए वो आपकी गिड़गिड़ाहट सुनता रहता है और आपको वो चीज़ अता नहीं करता, और वो अता करता रहता है जिसकी आपको ज़रूरत रहती है। और मजीद अल्लाहु अकबर, उसके लुत्फ की कोई इंतहा है? उसके करम की, उसके लुत्फ की, उसकी इनायतों की कोई इंतहा है? ये एक सहीह रिवायत का मज़मून मैं अर्ज़ कर रहा हूँ आपके सामने, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले बैत पैगंबर अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम से ये मज़मून मुकर्रर हम तक पहुँचा है। फरमाया कि क़यामत में कुछ लोग ऐसे होंगे हाशर में जिन्हें हिसाब व किताब के बाद बड़ा अजर मिलेगा, देखेंगे कि अल्लाह की बड़ी नेमतें उन्हें दी गई, तो वो कहेंगे परवरदिगार हमारे आमाल तो ऐसे नहीं थे, हमारे आमाल तो ऐसे नहीं थे, ये किस चीज़ का इनाम है? जवाब आएगा कि तुम्हारे आमाल ऐसे नहीं थे मगर ज़िंदगी भर तुम हमसे दुआएं करते रहे, बहुत सी दुआएं की थीं, वो दुआएं हमने वहाँ पूरी नहीं की, तुम्हें कोफ्त हुई, उलझन हुई, दिल सोजी में मुब्तला रहे, ये उसका इनाम है। जो दुआएं हमने दुनिया में कबूल नहीं की उन दुआओं का इनाम है, हमारे सामने गिड़गिड़ाते रहने का इकराम है जो यहाँ हम अता कर रहे हैं। ये लुत्फ इलाही है, करम इलाही है, मोहब्बत इलाहिया है, ये है डिवाइन लव, ये है अल्लाह की बेपनाह मोहब्बत, ये है अल्लाह की मोहब्बत इलाहिया, ये है। ये सब तब है जब इंसान उस एक असल पर बाकी रहे, यकीन हक सुबहानहु व तआला के वजूद पर यकीन, अल्लाह पर यकीन, अल्लाह की अता पर यकीन, अल्लाह के वादों पर यकीन। मुख्तलिफ वसवसे आते हैं। मासूम से पूछा गया, मुखलिस सहाबा ने आकर मासूमीन से पूछा, आका दिल में वसवसे आते हैं, शक आते हैं, शुभे आते हैं, कहा देखो अल्लाह के बारे में, रसूल के बारे में, दीन की बुनियादों के बारे में अगर शक शुभे दिल दिमाग में आए, दिल दिमाग में आने से कोई रोक नहीं सकता, जब तक ज़बान से कहोगे नहीं तब तक तुम्हारे ऊपर कोई गुनाह नहीं। वसवसे, ख्यालात, बातिल ख्यालात, अवहाम आएंगे, हुजूम आएगा, मगर उसको इस तरह कबूल कर लेना कि उसको फिर ज़बान से अदा कर देना, अल्लाह की शान के ख़िलाफ़ कोई बात कह देना, अल्लाह की मसलहतों के ख़िलाफ़ कोई बात कह देना, है दिल में आ रही है बात, दिमाग में आ रही है बात, वसवसे शैतानी है, इंसान की अपनी जहालत है, नफसानियत है, बहुत से असबाब हैं, मगर ज़बान से कहना गोया दो फरिश्तों को गवाह करना है, जिसके सामने कह रहे हैं उसको गवाह करना है। यहाँ पर एक बात और ज़िमनन याद आ गई, अर्ज़ कर दूँ, माह मुबारक रमज़ान जा रहा है, हम सब अपनी आदतों को दुरुस्त करें, आदतें, कभी कभी इंसान शेखी में या शोखी में अपने गुनाह बयान करता है लोगों से, ऐसा ना कीजिएगा कभी। रिवायत का मज़मून यह है, सही रिवायत है, तुम अपने गुनाहों पर किसी को गवाह ना करो कि अल्लाह को बख्शने में दिक्कत पेश आए। माग़फ़िरत, तुम खुद अपने को अलम नशा कर रहे हो, तुम खुद अपने को रुसवा कर रहे हो, गुनाह सरजद हो गया, ख़ता हो गई, गलती हो गई, बस पर्दा डालो, वो भी पर्दा डालने वाला है, तुम भी पर्दा डालो, तुम अपने गुनाहों का एतराफ़ गैर खुदा के सामने ना करो, गैर मुतअल्लिक बातें ज़बान से ना कहें, इसीलिए मिजाह में भी मुहतात रहें, मिजाह कर कीजिए, मिजाह करना चाहिए मगर मिजाह में मुहतात रहें,
आम गुफ्तगू में मुहतात रहें। आदतों में बुनियादी आदत ये होनी चाहिए जो सही सनद और मुस्तफीद रिवायत है, मुस्तफीदा है। फरमाया गया कि मिन हुस्न इस्लामिल मर तर्कुहु मा ला यानी, ये रिवायत पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। ये जुमला आपका है जो इमाम हसन अलैहिस्सलाम, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और मुतअद्दिद अस्हाब और अहले बैत के अफराद से हम तक पहुँचा। मिन हुस्न इस्लाम अल्मर तर्कहु माला यानी, एक इंसान के इस्लाम का हुस्न यह है, बेहतरीन मुसलमान होने की एक पहचान यह है कि जिन बातों से उसे कंसर्न न हो उसकी तरफ तवज्जो न करे। माला यानी जो चीज़ हमसे मरबूत नहीं है, हमारे लिए जो मानवियत नहीं रखती है, हम उसके बारे में क्यों गुफ्तगू करें, क्यों सोचें, क्यों मुब्तला हों। गैर मुतअल्लिक बातें, छोटी हों या बड़ी, दूसरों के मसाइल, दूसरों के बारे में सोच फिक्र, किस लिए? बाखुद बाश, अपनी फिक्र कीजिए। हर शख्स को अपनी फिक्र करनी चाहिए। यह खुदगर्जी यहाँ पर होनी चाहिए। ये खुदगर्जी खुदगर्जी नहीं है। हम सलामत रहेंगे तो हमें देखकर दूसरे भी सलामत रहेंगे। ये खुदगर्जी नहीं है। बिला सबब, बिला वजह जो बातें हमसे मरबूत और हमसे मुतालिक नहीं है, हमारे लिए उसकी कोई मानवियत नहीं है, हमसे कोई कंसर्न नहीं है, हम क्यों उन बातों में की फिक्र करें। मिन हुस्न इस्लामिल मर, एक फर्द के इस्लाम का हुस्न ये है, तर्कहु मा ला यानी, जो चीज़ उसके लिए उससे कंसर्न नहीं है उसे वो तर्क कर दे। तो एक तो ये कि कोशिश करें कि गैर मुतालिक बातें, चाहे आप उसे मुबाह समझते हैं, मुबाह है, हराम नहीं है, मगर गैर मुतालिक बात है ना, बस यही वजह काफ़ी है तर्क करने के। सुकूत, खामोशी, खामोशी बजाय खुद एक रियाजत है और एक इबादत। खामोशी, खामोशी, खामोश रहना, तन्हा रहना बजाय खुद इबादत है, ताकि इंसान आलूदगियों में मुब्तला ना हो, ताकि इंसान की ज़बान से कोई एक ऐसा लफ्ज़ कलिमा ना निकल जाए कि जो हक सुभाना हुआ ताला को पसंद ना हो। बहरहाल जो बातें भी जहन में आए, वसवसे और शकूक और शुभात और ख्यालात, अगर कोई आलिम मौजूद है, अगर यकीन है कि कोई शख्स, कोई शख्सियत, कोई हस्ती मौजूद है जो हमारे सवाल का जवाब दे सकती है, हमें मुतमईन कर सकती है, उसके सामने ज़रूर सवाल करें। फ़सअलू अहलज़्ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून, अगर आपके पास इल्म नहीं है तो जो अहले ज़िक्र है, अहले इल्म है, अहले फ़न है, उससे सवाल करें। लेकिन अगर कोई अहले इल्म सामने नहीं है, अहले फ़न सामने नहीं है, अहले ज़िक्र सामने नहीं, तो फिर सवाल किसके सामने रखेंगे? एक जाहिल दूसरे जाहिल से सवाल पर डिस्कस करेगा, जहालत में बरकत होगी। एक जाहिल, एक मरीज दूसरे मरीज के साथ रहेगा, बीमारी में इजाफा ही तो होगा, आलूदगी बढ़ेगी। तो तलाश कीजिए, बीमार हैं तो डॉक्टर तलाश कीजिए, जाहिल हैं तो आलिम तलाश कीजिए। जाहिल सब बैठकर खुद मसाइल को हल नहीं कर सकते। इसी ज़मन में यहाँ पर मैंने वादा भी किया था, हज़रत आयतुल्लाह अल-उज़्मा सैयद अब्दुल्लाह शीराज़ी रहमतुल्लाह अलैह, उनके फ़र्जंद जो मशहद मुक़दस में होते हैं और मेरे शफीक बुज़ुर्ग हैं, दोस्त हैं, मुहिब हैं, और वो भी मेरे लिए महबूब हैं, हज़रत आयतुल्लाह सैयद मोहम्मद अली शीराज़ी, उनसे टेलीफ़ोन पे गुफ्तगू हुई। उन्होंने कहा मेरा सलाम मोमिनीन तक पहुँचाइएगा, मेरी तरफ़ से ईद की तबरीक दीजिएगा। और ये शख्सियत वो है कि
जो आयतुल्लाह ज़्यादा होने के साथ साथ तमाम शऊन मरजियत को तकरीबन बरकरार रखे हुए हैं, और पाकिस्तान और हिंदुस्तान के मोमिनीन से खुसूसी उन्स है उन्हें, और कोई एक छोटा सा सानहा, छोटा सा वाकया भी कहीं पाकिस्तान में होता है तो वो उस पर तड़प जाते हैं। उनके पैगामात, उनके एहतजाजात पाकिस्तान के सिलसिले में, क्वेटा के सिलसिले में, हर मसले में बराबर शाया होते रहते हैं, सामने आते रहते हैं, मुतालिक अथॉरिटीज़ तक पहुँचते रहते हैं। मशहद मुक़दस में हज़रत इमाम रज़ा अलैहि सलातु वस्सलाम के रोज़े से चंद कदम के फासले पर उनकी इमाम बारगाह हुसैनिया आयतुल्लाह शिराज़ी, और वो पूरी पूरी जो सड़क है उसका नाम ही ख़ियाबान आयतुल्लाह शिराज़ी, वहाँ तमाम आदाब और तमाम रिवायात के साथ आज़ादारी के सिलसिले बरकरार रहते हैं, दर्स व तदरीस के सिलसिले बरकरार रहते हैं। बहरहाल परवरदिगार उनका साया हमारे और आपके सरों पर सलामत रखें, उनकी तौफीकात में इजाफा फरमाते हैं। उन्होंने खुसूसियत के साथ सलाम आप तक पहुँचाया। इसी ज़िम्न में हज़रत आयतुल्लाह अल-उज़्मा नाइब इमाम आयतुल्लाह शेख नासिर मकारिम शिराज़ी, हज़रत आयतुल्लाह अल-उज़्मा आयतुल्लाह शेख बशीर हुसैन नजफ़ी, हज़रत आयतुल्लाह अल-उज़्मा नाइब इमाम जनाब सैयद अली हुसैनी सीस्तानी, इन तमाम हजरात के सलाम आप तक पहुँचे, ईद की तबरीक पहुँचे, उनकी दुआएँ आपके शामिल हाल हैं। आप इन तमाम हस्तियों को और दीगर तमाम उलमा को, मराजिया को अपने सलाम, अपनी दुआओं में शामिल रखें। मसाइल हैं तो उलमा तक पहुँचें, मरज़ हैं तो डॉक्टरों तक पहुँचें, अवहाम ख्यालात, बातिल ख्यालात, इनका इजहार जाओ भेजा ना करें। जब आप अवहाम से बचेंगे, पराकंदा अफकार से बचेंगे, तो ख़ुद ब खुद नफ्स की क़ुव्वत बढ़ती रहेगी और वो गौहरे इल्म फितरी शदीद से शदीद तर होता जाएगा और यकीन के मराते बढ़ते चले जाएंगे। तौहीद हक समदी पर यकीन सबसे बड़ी दौलत है, इसके अलावा कोई दौलत नहीं है दुनिया और आखिरत। ला इलाहा इल्लल्लाह, बस यही है, कुल हकीकत यही है। मुहम्मदुन रसूलुल्लाह, इस ला इलाहा इल्लल्लाह का लाजिमा है। अलीयुन वलीयुल्लाह, इस ला इलाहा इल्लल्लाह का लाजिमा है। कुल हकीकत ला इलाहा इल्लल्लाह। अगर तअम्मुक कीजिए, अपने हजले जाम में एतिकाफ़ कीजिए, नफ्स के अमाक में डूबिए, अपने ज़मीर के अंदर गोता जन हो जाइए, तो वहाँ गौहर यकीन मिलेगा आपको। दिल की गहराइयों में यकीन है, और जब ज़िंदगी सबसे ज़्यादा तलातुम में मुबतला हो तो यकीन और क़ुव्वत से उभर के सामने आता है। ये मिसाल कुरानी भी है और हदीसी भी है। कुरान मजीद की आयतों में ये मिसाल साफ साफ मौजूद और हदीस में है कि कोई शख्स दरिया का सफ़र कर रहा हो, मुलहिद ही क्यों ना हो। मुलहिद के मानी क्या है? मुलहिद यानी वो शख्स जो किसी खालिक का कायल ना हो, कोई नहीं है, क्रिएटर कोई नहीं है, माबूद कोई नहीं है, कोई मुस्तहक इबादत नहीं है। मुलहिद, मुलहिद की भी अलबत्ता किस्में हैं। मुलहिद यानी कोई मुस्तहक नहीं है ऐसा कि जिसके सामने हम अपनी पेशानी खम करें, कोई सजदे का मुस्तहक नहीं। कोई मुलहिद हो, कोई मुशरिक हो, कोई काफिर हो, दरिया का सफ़र करे और बीच दरिया में, बीच समंदर में, जहाँ सिवाय आसमान और पानी के कुछ और नज़र ना आ रहा हो, उसकी कश्ती टूट जाए,
उस वक्त भी उसके दिल में एक यकीन होता है कि कोई है जो अब भी अगर मुझे बचाना चाहे तो बचा सकता है। ये यकीन फितरत में मौजूद है। इस यकीन को बाकी रखिए। ये इतना यकीन जो है ये आपसे मतलूब है। और ये यकीन अगर हर जगह बाकी रह गया, लोग तो ज़रा ज़रा से में हिम्मत हार जाते हैं। थोड़ी छोटी छोटी सी मुसीबत और मुश्किल होती हिम्मत हार जाते हैं। हिम्मत ना हारिए। जिसके पास खुदा हो उसे जेब नहीं देता कि हिम्मत हार जाए। जिसके पास ऐसा खुदा हो, ऐसा रब हो, ऐसा करीम हो, उसे जेब नहीं देता कि हिम्मत हार जाए। इंसान अपनी गलतियों से, अपनी नादानियों से, अपनी जहालतों से, अपनी नफ्सियाती कमज़ोरियों से, अपनी अकली कमज़ोरी से, अपनी जिस्मानी कमज़ोरी से, अपनी बीमारियों से हिम्मत हार जाता है। लेकिन इस सब के बावजूद, इन तमाम कमज़ोरियों बीमारियों के बावजूद भी अगर वो हक को याद रखे तो उसकी हिम्मत बुलंद रहेगी, हौसला बुलंद रहेगा। मकाम दुआ में किसी चीज पर एतबार न कीजिए सिवाय रहमत इलाहिया के। अपने अमल पे एतबार न कीजिए। फर्ज कीजिए शब्बर आपने इबादत की, शब कादर कुरान मजीद की तिलावत की, आयात की तिलावत की, सूरों की तिलावत की, दुआएं पढ़ी, नमाज शब पढ़ी, अब उसके बाद आप ये सोच रहे हैं कि शब्बर जो इतनी इबादत की है तो अब तो अल्लाह को कम से कम एक दुआ तो कबूल कर ही लेनी चाहिए। ये भरोसा किस पर है? अपने अमल पर। यह तरीका दुआ का नहीं है। भरोसा अब भी रहमत हक पर हो कि काश उसकी रहमत हमारे अमल को भी कबूल कर ले, हमारी दुआ को भी कबूल कर ले। मकाम दुआ में सिर्फ रहमत हक पे भरोसा हो, किसी चीज पे नहीं, अपनी किसी चीज पे नहीं। नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, खुमूस, जिहाद, तकरीर, तहरीर, कुछ भी नहीं, कुछ नहीं है हमारे पास। या रब बस तेरा करम, हमारा सबसे बड़ा सरमाया वो उम्मीद है जो तेरी रहमत से लगी हुई है। यह है सरमाया हमारा, रहमत हक पर उम्मीद, वजूद हक पर यकीन। कभी इंसान मायूस और नाकाम नहीं हो सकता। अहले यकीन जब इस तरह से नफ्स की तरबियत करेंगे तो इसी दुनिया में, मासूमीन की बात नहीं कर रहा हूं मैं, अंबिया औलिया इनके मराते बहुत बुलंद हैं। नबी, इमाम, इमाम बरहक मकाम शुहूद पे होता है। मकाम शुहूद यानी जो हम जानते हैं वो देखता है। मकाम शुहूद जब ख्यालात का सिलसिला आता है तो एक अजीब कैफियत गुजर जाती है। एक के बाद एक रिवायतें जहन में आ रही हैं कि जहाँ मासूम के सामने कोई शख्स आया और दिल में कोई सवाल लेके आया था, चाहता था कि वो सवाल करे, मासूम ने कहा तू सवाल बताएगा या मैं सवाल भी बताऊं और जवाब भी बताऊं। एक दो रिवायतें नहीं हैं, एक दो रिवायतें। और ये रुतबा तो मासूमीन के अदना गुलामों को भी मिल जाता है कि कभी कोई सवाल करने आए तो उसके सवाल से पहले उसका जवाब दे देते हैं उसके गुलाम। ये लुत्फ, ये करम, ये इफावा, ये तजल्लियात का सिलसिला उधर से जारी है, मुस्तमर, मुसलसल। पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ लाए, देखा एक शख्स बैठा हुआ, एक जवान
उसकी आँखें शब्बेदारियों से हल्के पड़ गए हैं, आँखों का रंग बदला हुआ है, चेहरे का रंग बदला हुआ है, खौफ इलाही ज़ाहिर है। मस्जिद में जवान हारिसा इब्ने मालिक, हारिसा इब्ने मालिक। पैगंबर ने फरमाया, तुम अपने को कैसा पाते हो, का खुदा की कसम, मैं अपने को ऐसा पा रहा हूँ कि मैं देख रहा हूँ जन्नत मेरी आँखों के सामने, और जन्नत में नेमतों से मुतमत्तिह होने वाले मुत्तकीन मेरी आँखों के सामने, दोज़ख मेरे सामने है, जहन्नम के भड़कते हुए शोले मेरे सामने हैं, और अपने गुनाहों की सज़ा पाने वाले गुनहगार मेरे सामने हैं, सामने हैं, देख रहा हूँ। यानी मकाम शुहूद है, यानी ये मंज़र पलकों पे सजे हुए हैं, देख रहा हूँ। ये चश्मे बातिन का वाह हो जाना, आँखों का खुल जाना, ये भी एक लुत्फ़ इलाही है। जब इंसान इस इब्तदाई यकीन, गौहर यकीन की हिफाजत करता है जो फितरत इंसानी में पहले से वदीअत है, अगर इसकी हिफाजत करे इंसान, ला इलाहा इल्लल्लाह की हिफाजत करे इंसान, तो इसी दुनिया में परवरदिगार उसके मरातिब यकीन को इतना बढ़ा देता है कि उसका इल्म हुसूली इल्म हुजूरी में बदल जाता है, मकाम शुहूद तक पहुंच जाता है, हकीकतें उसके लिए मशहूद हो जाती हैं, नजर आती हैं, दिखाई देती हैं। अब अगर ये हारिसा इब्ने मालिक कह सकता है मस्जिद नबवी में बैठकर कि जन्नत में देख रहा हूं, दोजख में देख रहा हूं, तो जो हारिसा इब्ने मालिक का मालिक होगा, जो इस मोमिन का मौला होगा, उसकी क्या शान होगी? जो कसीम जन्नत व नार होगा उसकी क्या शान होगी? इसीलिए मौलाए कायनात अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलातु व सलाम का ये जुमला बार बार आपके सामने आता है कि पूछने वाले ने पूछा कि या अली, आपने अपने रब को देखा है? तो क्या फरमाया? क्या मैं ऐसे रब की इबादत करता हूँ जिसे देखा ना हो? कि तुम्हें मुझसे ये तवक्को है, अली से तुम्हें ये तवक्को है कि अली ऐसे रब की इबादत करेगा जिसे अली देखता ना हो? वो हकीकत हक समदी, वो अली के लिए एक मशहूद हकीकत है, मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के लिए एक मशहूद हकीकत है। कौन है ज़ात बारी ताला, वो एक अलग मसला है, जो मकाम गैबुल गैब वो एक अलग मसला है, लेकिन हकीकत तौहीद एक मशहूद हकीकत है इनके लिए। और ज़िंदगी के तमाम शुऊन में, ज़िंदगी के तमाम शुबों में, हस्ती की तमाम जहतों में, हस्ती की तमाम परतों में, मसलन मैं तकरीब ज़हन के लिए सिर्फ अर्ज़ कर रहा हूँ, तकरीब ज़हन के लिए, तौहीद वो हकीकत है ना जिसकी आप नफ्स अपने अपनी तजर्बागाह नफ्स में तजर्बा कर सकते हैं। काश ये जुमला महफूज रह जाए। तौहीद वो हकीकत है जिससे आप अपनी इस तजर्बागाह जाँ में तजर्बा कर सकते हैं। साइंसदान तकरीबन निसफ सदी या इससे भी ज़्यादा हो गया जस्तजू कर रहे हैं कि इस कायनात में कार फरमा कुव्वतें एक हैं, कुव्वतें मुख्तलिफ हैं, लेकिन दर हकीकत सब की सब एक सर चश्मे से निकली हैं, यूनिफिकेशन ऑफ फोर्सेस, इस पे काम हो रहा है, अभी भी काम हो रहा है, कुछ अभी भी कर रहे हैं। बात जो इल्मी तहरीक और सिलसिला आइंस्टाइन से चला था वो आगे बढ़ता जा रहा है। आपके अंदर जो कुव्वतें हैं नफ्स की, कितनी कुव्वतें हैं आपके अंदर, कितनी कुव्वतें हैं, और तमाम कुव्वतों का सरचश्मा कहाँ है?
اخلاقی اوصاف کتنے ہیں آپ کے؟ تمام اوصاف کا سرچشمہ کہاں؟ حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کا یہ ایک جملہ یاد رکھیے گا. آپ نے فرمایا اگر تم کسی شخص میں کوئی ایک اچھی صفت پاؤ, کوئی ایک اچھی صفت, تو پھر منتظر رہو اس کی ذات میں اور بھی اچھی صفتیں ملیں گی, اس صفت کا پورا شجرا اس میں مل جائے گا. اچھا یہ کب ہے؟ دوسروں کے نفس پر کام کرنے سے پہلے تھیوریٹیکل اور پریکٹیکل دونوں اسپیکٹ پیش نظر رکھیں. دوسروں کے نفس میں اسٹڈی کرنا تھیوری ہے, اپنے نفس پر کام کرنا پریکٹس ہے, ہے نا؟ کسی شخص کو آپ نے دیکھا بہت کریم ہے, لطف و رافت و محبت سے پیش آتا ہے, اب آپ توقع رکھیے کہ اس کے اندر اور بھی اچھی صفتیں ہوں گی. تو آپ صرف اسٹڈی کریں گے, آبزرو کرتے رہیں گے کہ اس کے اندر اور اچھے اخلاقی اوصاف پائیں. آپ آج جا کر اپنے نفس کا جائزہ لیجئے, بینک و بین اللہ, اپنے اور خدا کے درمیان آپ کے اندر کون سی اچھی صفت ہے, اپنا تجزیہ کیجئے, اور پھر اس اچھی صفت کے شجرے کو پروان چڑھانے کی کوشش کیجئے. اگر کوئی ایک صفت بھی آپ کے اندر ہے, ایک صفت بھی میرے اندر کوئی ہے, تو سوچیں کہ یہ صفت جو آج ہے حق سبحانہ و تعالیٰ کے لطف و کرم سے, یہ صفت اور قوی ہو, زائل نہ ہو جائے, یہ صفت زائل نہ ہو جائے, مٹ نہ جائے, ختم نہ ہو جائے, باقی رہے. جیسے ہی یہ فکر ہوگی کہ یہ صفت باقی رہے, ویسے ہی اس صفت کی اور شاخیں پھوٹنا شروع ہو جائیں گی, اور نتیجہ یہ ہوگا کہ یہ ایک صفت آپ کو ایک اچھا انسان بنا دے گی. یہ ایک صفت, یہ تمام اخلاقی اوصاف, تمام ایٹریبیوٹس اور تمام کیریکٹرسٹکس جو ہیں وہ ایک صفت سے جڑے ہوئے ہیں. یہ ایک صفت سے جڑا ہوا ہونا یہ دلیل ہے توحید کی, یہ توحید کی دلیل ہے. اگر آپ کے اندر علم ہے تو شجاعت ضرور ہوگی, اگر شجاعت ہے تو صبر بھی ضرور ہوگا, اگر شجاعت و صبر اور علم یا اوصاف ہیں تو سخاوت بھی ضرور ہوگی آپ کے اندر, اگر علم و شجاعت و صبر و سخاوت ہے تو یقیناً بخل نہیں ہوگا, یقیناً بزدلی نہیں ہوگی, یقیناً کینہ نہیں ہوگا, یقیناً حسد نہیں ہوگا. اس خانہ دل میں, یہ مثالیں مانوس مثالیں ہیں لیکن اسے بار بار یاد دہانی کی ضرورت پیش آتی ہے. کوئی کتنا ہی بڑا ہال ہو تاریک, ایک روشنی کی کرن بھی آ جائے تو تاریکی کا پردہ چاک ہو جاتا ہے. دل جو ہے خانہ دل, اس میں ایک کرن بھی اگر آ گئی تو پھر دل تاریک نہیں رہے گا, روشن ہوتا چلا جائے گا, اور وہ ہے اللہ سبحانہ و تعالی نے کوئی دل تاریک پیدا نہیں کیا ہے, اس روشنی کو برقرار رکھنے کی ضرورت ہے. دل کا وہ دریچہ جو ادھر کھلتا ہے اسے بند نہ ہونے دیجئے. تو ہمیشہ دل روشن رہے گا, وجود روشن رہے گا, توحید سے آپ کا رشتہ مربوط رہے گا, توحید سے رشتہ مربوط رہے گا تو محمد و آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام سے رشتہ کبھی کمزور نہیں ہو سکتا. محمد اور آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام سے رشتہ مضبوط رہے گا تو توحید کا رشتہ کبھی کمزور نہیں ہو سکتا, اور اگر یہ رشتے مضبوط رہے تو دنیا اور جہان اور آخرت کی تمام آزمائشیں, تمام مصیبتیں, تمام ابتلاءات, تمام امتحانات میں آپ ہی کامیاب ہوں. یہ آپ کی کامیابی کا مژدہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنا کر گئے ہیں, جو انہوں نے فرمایا ہے کہ یا علی انت وشیعتک ہم الفائزون, اے علی تم اور تمہارے شیعہ ہی کامیاب ہونے والے ہیں. فائزون,
ये लफ्ज़े हैं जो दहान मुबारक मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, या अली या अली अंत व शीअतुका हुमुल फाइज़ून, ए अली तुम और तुम्हारे शिया ही कामयाब होने वाले हैं। हाँ, इसमें बस मैं चंद जुमले कहना चाहता हूँ, वक्त गुज़र चुका, मगर चूँकि आज गालिबन ईसाल सवाब का उन्वान भी है किसी अज़ीज़ मोमिन की, ईसाल सवाब की मुनासिबत से भी गुफ्तगू है, तो ख़ुद मेरा दिल नहीं चाहता कि बग़ैर मसाइब के गुफ्तगू ख़त्म करूँ। मसाइब तफसील से नहीं पढ़ सकता, लेकिन इतना ज़रूर है कि इब्तिला और आजमाइश के ताल्लुक से एक अजीब व गरीब शेर कहा है, गज़ल का शेर है, गालिब ने कहा है, मगर अगर करबला सामने ना हो तो ये शेर बेमानी रह जाएगा। उसलूब गज़ल में अजीब व गरीब बात कही है, गालिबन शेर यूँ है कि न हुई गर मेरे मरने से तसल्ली न सही, न हुई गर मेरे मरने से तसल्ली न सही, इम्तिहान और भी बाकी हों तो ये भी न सही। देखिए, इंसान आम तौर पर चाहे मोहब्बत का रिश्ता हो या कोई और, लेकिन असल इस दुनिया में मोहब्बत का रिश्ता है। कोई किसी को मोहब्बत की सदाकत के लिए कहाँ तक आजमाता है? बस मरने तक ना, मौत तक। ना कोई इससे ज़्यादा आजमा सकता है, ना कोई इससे ज़्यादा आजमाइश की तवक्को कर सकता है, ना कोई इससे ज़्यादा अपनी तरफ से पेशकश कर सकता है। बड़े से बड़ा आशिक हो, बड़े से बड़ा आरिफ हो, बड़े से बड़ा मुजाहिद हो, ये मकाम सिर्फ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, ये मकाम सिर्फ हज़रत सैयदुश्शुहदा पूरी कायनात में, सानी नहीं है कोई हज़रत सैयदुश्शुहदा अलैहिस्सलाम का, इसलिए कि दोनों मिस्रों को आप देखें और दोनों वाक़ियात करबला के दोनों अबवाब को पेश नज़र रखें। एक बाब वो है जो करबला पे जाके तमाम होता है और एक बाब वो है जो करबला से शुरू होता है। शहादत, शहीद हो जाना, कत्ल हो जाना और लाशों का पामाल हो जाना, बस इससे भी ज़्यादा कोई मंजिल हो सकती है? इससे ज़्यादा कोई मंजिल हो सकती है? हम लोग जिस सादगी से कह जाते हैं और सुन लेते हैं और लिख देते हैं और पढ़ लेते हैं, क्या क़यामत है? किसका कत्ल, किसके लाशों की पामाली, किसकी बेहुरमती? हुसैन सवारे दोश पैगंबर हुसैन। आप बीबी सकीना के लिए कहते हैं कि इमाम हुसैन के सीने पे सोने वाली बेटी, हुसैन रसूलुल्लाह के सीने पे सोने वाला हुसैन, हुसैन का वो सीना जिसे रसूलुल्लाह बोसा दिया करते थे। ये जुमला ऐसा है कि दिल टुकड़े टुकड़े हो जाता है। जब शिम्र लईन ने इमाम हुसैन के सीने मुबारक पे बेअदबी की है तो इमाम हुसैन ने फरमाया कि वल्लाही लकद इर्तकैत मुर्तकन अज़ीमा तालमा कब्बलहु रसूलुल्लाह, तूने बहुत बुलंद जगह पे कदम रखा है, ये सीने को रसूलुल्लाह बराबर बोसा दिया करते थे। सीने को रसूलुल्लाह बोसा दिया करते थे, रिवायात में है। आखिर रसूलुल्लाह, इमाम हसन, इमाम हुसैन, छोटे से इमाम हुसैन मस्जिद में आ गए, मस्जिद में रसूलुल्लाह खुतबा इरशाद फरमाए, मिंबर से उतरे, गए हुसैन को उठाया, गोद में लिया, मिंबर पे आए, बैठे मिंबर पे बैठे और उसके बाद हुसैन को बोसा दे रहे हैं, पेशानी पे बोसा दे रहे हैं, लबों को बोसा दे रहे हैं, हलकूम पे बोसा दे रहे हैं और बटन खोल कर सीने को बोसा दे रहे हैं।
मस्जिद में तशरीफ़ फरमाएं तो ये अंदाज़ है, घर पे तशरीफ़ फरमाएं तो ये अंदाज़ है। इसकी तरफ इमाम हुसैन इशारा फरमा रहे, तालमा कब्बलहू रसूलुल्लाह, रसूलुल्लाह ने सीने को बहुत बोसा दिया है, तूने बहुत बुलंद जगह कदम रखा है। ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इन आजमाइशों से गुजरे, इन कुर्बानियों से गुजरे, और फिर यही नहीं, एक तरफ शिमर लईन का कदम और उसके बाद शहादत के बाद सर कलम हो जाने के बाद घोड़ों की टापों से सीनों का पामाल, सीने की हड्डियों का पामाल। मुअर्रखीन का जुमला है कि आपके सीने मुबारक की हड्डियां टुकड़े टुकड़े हो गई। इस आजमाइश के बाद भी गोया हुसैन की सदाए हाल यह है कि इम्तिहान और भी बाकी हो तो ये भी न सही, परवरदिगार मैं कत्ल हो गया, मैं पामाल हो गया, मगर अभी भी अगर जैनब के सर की रिदा चाहिए हो तो ये इम्तिहान के पर। परवरदिगार अगर मेरा जवान बच्चा अगर उसे हाथों में हथकड़ियां, पाँव में बेड़ियां और कमर में खारदार लंगर और गले में खारदार तौक के साथ उसे अगर कूफे से करबला से कूफे और कूफे से शाम तक का सफ़र तय करना हो तो परवरदिगार ये भी मंजूर है। इन तमाम मुसीबतों से, इन तमाम मुसीबतों से सरकार सैयदुश्शहदा और अहले बैत गुजरे और कमाल शकेबाई के साथ, कमाल सब्र के साथ, कमाल यकीन के साथ, इसीलिए कि इनकी निगाह में दुनिया हकीर थी, दुनिया हकीर थी, दुनिया जलील थी, इस दुनिया की कोई कदर व कीमत नहीं है, इस दुनिया की कोई अर्जिश नहीं है अगर इंसान के पास अल्लाह मौजूद हो, अगर अल्लाह पर यकीन हो। और हमारी और आपके सरमाए ईमान के लिए मोहम्मद और आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम का किरदार रोशन कंदील है। परवरदिगार हमें और आपको सबको तौफीक अता फरमा कि हम ज़िक्र हक लिसान हक से सुनते रहें, हम अल्लाह सुबहानहु व तआला का कलाम मकतब अहले बैत में समझते रहें, इस मकतब में तिलावत करें, इस मकतब में हम बैठकर इसकी तफसीर समझें, इसकी तावील समझें, इसकी तंजील समझें। माह मुबारक रमज़ान तंजील कुरान का महीना, माह मुबारक मुहर्रम तावील कुरान का महीना। हमारा तो पूरा साल कुरान से कुरान तक सफ़र जारी रहता है। परवरदिगार हमारी कुमक फरमा, मदद फरमा, परवरदिगार हमारी तौफीकात में इजाफा फरमा। परवरदिगार हम तेरे इख्तियार में हैं, माबूद हमें अपनी नाफरमानियों से रोक लें, परवरदिगार हमें अपनी फरमा बरदारियों की सआदत अता फरमा, माबूद हमारा रिश्ता तेरे वली आसर से मजबूत से मजबूत तर हो जाए और अपने वली आसर को इज़्ज़त ज़ुहूर अता फरमा, उनके हाथों से अपनी रहमतों राफतों अदालत विलायत का परचम लहरा दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा कुन लिवलीकल हुज्जत इब्नुल हसन सलावातुका अलैहि वअला आलिही फी हाज़िहिस साअति वफी कुल्लि साअ वलीयन वहाफ़िज़ा वक़ाइदन वनासिरा वदलीलन वअ'ीना حتى تسكنه أرضك وتمتعه فيها طويلا.